मीशो से मैंने लिए कम बजट के ये बुलेट जार्स जो आपके घर के किसी भी मिक्सर में इजीली फिट हो जाते हैं। इस टाइप के ग्राइंडर्स मार्केट में कितने ज्यादा महंगे मिलते हैं, बट अगर आप ये लेते हैं तो इसमें आपको दो ट्रांसपेरेंट अनब्रेकेबल जार्स मिलते हैं, एक 500 ml कैपेसिटी का और एक 300 ml कैपेसिटी का, एंड दोनों के ही साथ में ये दो लिड मिल जाती है। बड़े वाले जार में आप जूस, स्मूदी एंड कोल्ड कॉफी जैसे कई चीजें बना, छोटे वाले जार में चटनी, ड्राई स्पाइसेस या नट्स जैसे किसी भी चीज को ब्लेंड कर सकते हो, और इसके साथ आए लिड को लगाकर डायरेक्टली स्टोर कर सकते हो। इसकी डायरेक्ट लिंक के लिए मुझे कमेंट में लिंक या DM टाइप कर